नमस्कार जी, मेरा नाम सुषमा है। मैं अस्थमा की मरीज़ थी। 2-3 सालों से मैं बहुत परेशान थी। तो एक दिन मैंने यूट्यूब में डॉक्टर शारदा क्लिनिक के बारे में सुना, पढ़ा भी, देखा भी, और फिर मैंने यहाँ आके अपनी दवाई स्टार्टिंग करी और मुझे 6 महीने में बहुत ही फ़र्क दिखने लगा। और मैं बहुत खुश हूँ कि इतने सालों से मुझे कोई असर नहीं पड़ रहा था। कहीं भी दवाई मैंने करी, कहीं मुझे उसका कोई इलाज ढंग से नहीं मिल रहा था। पर डॉक्टर शारदा क्लिनिक में आने से 6 महीने पर मुझे बहुत ही फ़र्क पड़ा है। यही कहना चाहती हूँ कि डॉक्टर शारदा क्लिनिक पर एक बार आकर अपना इलाज कराइए।